गांव के बीचों बीच एक बहुत बड़ा पेड़ खड़ा था। लोग कहते थे कि इस पेड़ के अंदर कुछ रहस्यमयी शक्ति छिपी है। एक दिन 4 ताकतवर आदमी हाथों में बड़े बड़े हथौड़े लेकर आए और उस पेड़ को तोड़ने लगे। जैसे जैसे लकड़ी टूटती गई, अजीब सी आवाजें गूंजने लगीं। अचानक पेड़ का तना फट गया और उसके अंदर से एक बहुत बड़ा भालू निकल आया। भालू के साथ उसका नन्हा बच्चा भी था। दोनों बाहर आते ही दहाड़ने लगे। गांव वाले घबरा गए, लेकिन भालू ने किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया। वो अपने बच्चे को साथ लेकर जंगल की ओर चला गया। सब लोग हैरान रह गए, फिर भी आपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।